नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है धुरीना ऐप पर। और मैं प्रदीप कुमार आज आपके सामने एक और इम्पोर्टेंट लेक्चर लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं बच्चों। ठीक है, राम का नाम लेकर जय मां सरस्वती का नाम लेकर लेक्चर की शुरुआत करेंगे। जल्दी से जल्दी बच्चों मतलब आप लाइव आ जाइए। ठीक है, अब बच्चों हम स्टार्ट करेंगे जो सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर है। हमने कल लास्ट टॉपिक में भी डिस्कस किया था, जो सामाजिक व धार्मिक सुधार आंदोलन मेन हमने पढ़ लिए थे। आज बच्चों ऐसा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं कि आज एक मैंने कोशिश की है, ये मैराथन क्लास की इंडिया जीके की, उसमें बच्चों आज जो टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा ना, उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपके आगे अभी आगामी कभी भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन आया ना, तो उससे रिलेटेड आपका गलत नहीं होगा। ठीक है, तो मतलब गालिब के साथ ही मतलब एक शायरी के साथ ही आज की वीडियो की मोटिवेशनल शायरी के साथ ही शुरुआत करेंगे। तो गालिब कहा करते थे, क्यों जमी पर बैठकर आसमान देखता है, क्यों जमी पर बैठकर आसमान देखता है, खोल दे अपने पंख ये जमाना है और ये सिर्फ उड़ान देखता है। तो बच्चों हम स्टार्ट करते हैं, आज के टॉपिक की स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक होगा बच्चों, हम राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। कौन से आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे? राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। वो आंदोलन जिसने ना राष्ट्रीयता की भावना को विकसित किया था। ठीक है, जिसके कारण ना बच्चों राष्ट्रीयता की भावना आई थी, वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। राम राम पागल बच्चा जी, फीलिंग वाली भी सुना देना, लास्ट में सुना देंगे अक्षय जी। ठीक है, गुड आफ्टरनून बच्चों। राष्ट्रीय आंदोलन आज आपको पढ़ेंगे बच्चों कि जब से है ना 1857 की क्रांति पड़ी थी। कौन सी क्रांति पड़ी थी? 1857 की क्रांति पड़ी थी। इसके बाद है ना अंग्रेजों ने बच्चों भारत की ओर भारतीयों की बातों की ओर ध्यान देना शुरू कर दिया। यानी 1857 की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने ना पहले बच्चों भारतीय मांग उठाते और अंग्रेज उन्हें मानने से इनकार कर देते। लेकिन अब बच्चों अंग्रेजों को भी लगा, अगर हर एक भारतीय की बात को ना हमने नहीं माना ना, तो एक दिन ना भारतीय है ना बच्चों ये क्या कर देंगे, क्रांति कर देंगे। अंग्रेज चाहते थे भविष्य में क्रांति ना हो, इसलिए अंग्रेजों ने सोचा कि हमें ना भारतीयों को ना एक छोटा सा मंच दे देते हैं कि भारतीय जब भी मतलब गुस्से में होंगे तो उनको बात बताएंगे और वो हमें बता देंगे और हम उन बात को मान लेंगे, जिससे क्रांति को टाला जा सके। तो बच्चों आज हम सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो किसके बारे में पढ़ने वाले हैं बच्चों? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का आज सारा इतिहास पढ़ा दूंगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, यहाँ से बच्चों सारे मतलब बंगाल विभाजन वाली घटना यानी 1885 से लेकर ना 1950 तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन थे, जैसे ये मतलब इस बार एचएसएससी ग्रुप एचएसएससी कलरक के एग्जाम में आया था कि स्वतंत्रता सांकेतिक स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया, 26 जनवरी 1930। तो इस टॉपिक से जितने भी बच्चों क्वेश्चन बनेंगे ना सर, सब इंस्पेक्टर के लिए कितना पढ़ना पड़ेगा? विनोद जी इसका कोई क्राइटेरिया तो है नहीं, लेकिन बच्चों हम मेहनत जितनी कर रहे हैं ना उतनी मेहनत आप कर लोगे ना, तो बच्चों आपका सिलेक्शन ले जाओगे। ठीक है, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। अब मैं बात बताता हूं बच्चों, इस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहले नाम होता था भारतीय राष्ट्रीय संघ। क्या नाम होता था? भारतीय राष्ट्रीय संघ होता था। एक क्वेश्चन तो बच्चों ये फेवरेट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पुराना नाम क्या था? भारतीय राष्ट्रीय संघ था। और इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम किसने दिया था? इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम दिया था दादा भाई नौरोजी ने दिया था। किसने दिया था बच्चों? दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने इसको क्या नाम दिया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम दिया था। पहले नाम होता था भारतीय राष्ट्रीय संघ, इसको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम किसने दिया था बच्चों? दादा भाई नौरोजी ने दिया था। अब बच्चों भारत कोई भी मतलब चीज स्टार्ट होती है उसके पीछे ना कई कारण होते हैं। तो बच्चों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के पीछे ना 1857 की क्रांति है ना एक बहुत बड़ा कारण था। अंग्रेजों को पता था जब अब भारतीयों की बात को हम दबाते रहे ना तो भविष्य में क्या हो सकती है? क्रांति हो सकती
सकती है। जैसे बच्चों मतलब किसी की बात को आप है ना मतलब किसी को दबाते जाओगे तो क्रांति होनी है। तो वो बच्चों अक्सर हमने सुना है कि डर थप्पड़ से नहीं लगता। आप किसी बच्चे को पीटने लग जाता है ना टीचर, तो बच्चों वो उसका ना पिटाई के प्रति डर खत्म हो जाएगा। डर हमेशा प्यार से लगता है, डर थप्पड़ से नहीं प्यार से लगता है, क्योंकि प्यार से जो बात समझाई जाती है ना वो किसी कोने में घर कर जाती है। और बच्चों तो अंग्रेजों को का डर है ना भारतीयों के दिमाग से खत्म होता जा रहा था। तो बच्चों हम पढ़ेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्रांति के पीछे कौन सी क्रांति थी, 1857 की क्रांति थी। ठीक है, अब बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सारी चीजें मैं बताऊंगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ना पहला तो संस्थापक याद करना है। क्या करना है? संस्थापक याद करना है। इसका संस्थापक था A.O. ह्यूम। क्या था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक क्या था? A.O. ह्यूम था। इसका वैसे पूरा नाम आया था बच्चों एक बार, एलन ऑक्टेव ह्यूम। A.O. ह्यूम का पूरा नाम क्या होता था? एलन ऑक्टेव ह्यूम होता था। A.O. ह्यूम का पूरा नाम क्या होता था बच्चों? एलन ऑक्टेव ह्यूम होता था। किसका पूरा नाम होता था? A.O. ह्यूम का पूरा नाम क्या होता था? और ये क्या होते थे बच्चों? इटावा के ना सेवानिवृत्त अधिकारी होते थे। सेवानिवृत्त अधिकारी होते थे, जिसे हम रिटायर्ड डीसी बोल सकते हैं। ये इटावा के क्या होते थे बच्चों? रिटायर्ड डीसी होते थे। कौन होते थे? एलन ऑक्टेव ह्यूम। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का फाउंडर आए तो कौन था बच्चों? A.O. ह्यूम था, एलन ऑक्टेव ह्यूम था। और बच्चों एक यहाँ से क्वेश्चन आता है, इस समय जो वाइसराय कौन होता था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के टाइम में जो वाइसराय होता था वो कौन होता था? तो बच्चों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के टाइम में जो वाइसराय होता था ना वो होता था लॉर्ड डफरिन होता था। कौन होता था बच्चों? वाइसराय कौन होता था? लॉर्ड डफरिन होता था। ये दोनों क्वेश्चन बच्चों आ चुके हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना किसने की थी? संस्थापक कौन था? A.O. ह्यूम था। और उस टाइम वाइसराय कौन होता था बच्चों? लॉर्ड डफरिन। प्ले लिस्ट में मिलेगी सब वीडियो पुरानी। बिल्कुल सही सर, पंजाबी की तैयारी करवा दो। हाँ पंजाबी की बच्चे बताएंगे, ऐप पर करा दें, कोई बात नहीं सर। पहले वाली आयरलैंड का इटावा का डीसी था अक्षय जी। ठीक है सर जी, क्या पीडीएफ का प्रिंट निकल जाएगा क्या? अभी चल रही है बच्चे, इस पर निकल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। अंकुर गुप्ता जी इस पर काम चल रहा है। ठीक है, तो अब इम्पोर्टेंट बात आती है बच्चों कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है ना, इसका ना क्या होता था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन होना था, कहाँ पर होना था बच्चों? पूना में होना था। यही क्वेश्चन आया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ पर होना था? पूना में होना था। कहते हैं पूना में बच्चों क्या फैल गया था? प्लेग या हैजा फैल जाता है। तो फिर इसकी ना मतलब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन है ना ये ट्रांसफर करके कहाँ पर कर दिया जाता है? मुंबई में कर दिया जाता है। तो बच्चों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ पर हुई थी? मुंबई के एक कॉलेज का नाम याद रखना है, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ पर हुई थी? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में किसकी स्थापना हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। यहाँ से बच्चों क्वेश्चन आएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ पर होनी थी? पूना में होनी थी। पूना में हैजा या प्लेग फैल जाता है। फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? मुंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। और बच्चों इसकी स्थापना के टाइम में ना कितने सदस्यों ने हिस्सा लिया था? 72 सदस्यों ने हिस्सा लिया था। कितने सदस्यों ने हिस्सा लिया था बच्चों? 72 सदस्यों ने इसमें हिस्सा लिया था। और पहले अध्यक्ष है ना, इसके पहले अध्यक्ष से क्वेश्चन आता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन होते थे? तो पहले अध्यक्ष होते थे बच्चों, जो पेपर में बार बार आता है, व्योमेश चंद्र बनर्जी होते थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन होते थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी होते थे। व्योमेश चंद्र बनर्जी ना देख करना आपको दे देगा, WC बनर्जी होते थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन होते थे बच्चों? व्योमेश चंद्र बनर्जी आई तो ठीक है, और व्योमेश चंद्र बनर्जी नहीं आएगा सर प्लीज़ आप अपने अकॉर्डिंग करवाना हरियाणा। ठीक है ज़रूर करवाऊंगा बच्चे, कोई दिक्कत नहीं। कोर्स लिए जो स्टार्टिंग से कर रहे हैं प्रिया जी सही करवाऊंगा, चिंता मत करना, आप अपना प्यार बनाए रखना। ठीक है,
हाँ, एजा बीमारी के कारण मुंबई में। अक्षय जी बिल्कुल, गुड आफ्टरनून मनीष कौशिक जी। अक्षय जी ठीक है, जरूर आपका सारियों की बातें सुनेंगे। अब यहाँ से बच्चों 4 क्वेश्चन बताऊंगा क्या क्या उठते हैं। एक तो उठता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ पर होना था, पूना, लेकिन क्यों नहीं हुआ। प्लेग या हैजा जो महामारी फैल गई थी बच्चों, उसके कारण कहाँ पर हुआ, मुंबई में। ये पूछा जाता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ पर हुई थी, मुंबई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुई थी। और इसमें कितने सदस्यों ने हिस्सा लिया, ये भी आता है 72 सदस्यों में। 3 क्वेश्चन और बनेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक कौन था, ए.ओ. ह्यूम था। और भारतीय राष्ट्रीय एलन ऑक्टेव ह्यूम पूरा नाम था। उस टाइम वाइस राय कौन होता था बच्चे, लॉर्ड डफरिन होता था। और बच्चों उस टाइम में पहला अध्यक्ष कौन बने थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी क्या बने थे, पहले अध्यक्ष बने थे। ठीक है, अब बच्चों इंपॉर्टेंट बात आती है यहाँ से, और क्या क्वेश्चन आ सकता है कि इसमें से हरियाणा से गए थे राय बहादुर लाला मुरलीधर। यहाँ ये भी आ सकता है, इनमें हरियाणा से कौन गए थे, राय बहादुर लाला मुरलीधर कहाँ से गए थे, हरियाणा से गए थे। इन 72 सदस्यों में हरियाणा से कौन गए थे बच्चे, राय बहादुर लाला मुरलीधर कहाँ से गए थे, हरियाणा से गए थे। हाँ, क्लास स्टार्ट हुए 9 मिनट हुए। तो बच्चों सारी चीजें है ना, एक एक चीजें आज क्लियर करवाऊंगा। और आज ये टॉपिक पढ़ लिया ना, दोबारा बच्चों कांग्रेस को है ना, मतलब इस टॉपिक को दोबारा आपको पढ़ने की जरूरत कभी नहीं पड़ेगी। 1886 में ना कलकत्ता अधिवेशन होता है बच्चों। 1886 में कौन सा अधिवेशन होता है, कलकत्ता अधिवेशन होता है। उसकी अध्यक्षता करते हैं दादा भाई नौरोजी। क्या करते हैं बच्चों, दादा भाई नौरोजी इसकी अध्यक्षता करते हैं। और बच्चों एग्जाम में ना सबसे ज्यादा क्वेश्चन दादा भाई नौरोजी से ही आते हैं। और दादा भाई नौरोजी को कहा जाता था बच्चों ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया। ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है बच्चों, दादा भाई नौरोजी को क्या कहा जाता है, ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, दादा भाई नौरोजी को क्या कहा जाता था, ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता था बच्चों, दादा भाई नौरोजी को कहा जाता था। और एक बार आया था बच्चों, दादा भाई नौरोजी ने ना धन के निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था, तो धन के निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था, तो धन के निष्कासन का सिद्धांत भी किसने दिया था, दादा भाई नौरोजी। अब मैं बताता हूं बच्चों धन का निष्कासन क्या है, होता है कि दादा भाई नौरोजी ने बताया था कि अंग्रेज है ना वो भारत से पैसा है ना इंग्लैंड कैसे ले जाते हैं, किसने बताया था, दादा भाई नौरोजी ने बताया था। इससे पहले किसी ने नहीं बताया। दादा भाई नौरोजी ने कहा इंग्लैंड वाले है ना बड़े कनिंग है, बड़े चालाक है, तो ये क्या करते हैं, महारानी विक्टोरिया हो गई जैसे इंग्लैंड की महारानी, उसको ना भारत की उपाधि दे दी, केसर ए हिंद की उपाधि। अब सपोज करो केसर ए हिंद की उपाधि की कीमत थी 5 लाख रुपए, तो ये इंग्लैंड की महारानी को अगर केसर ए हिंद की उपाधि मिली है तो ये 5 लाख बच्चों भारत का रुपया कहां पर चला जाएगा, इंग्लैंड चला जाएगा। तो दादा भाई नौरोजी ने बताया था कि अंग्रेज है ना चालाकी से अपनों को उपाधियां दे करना भारत का पैसा कहां ले जा रहे हैं, इंग्लैंड। तो इसे बोलते हैं बच्चों धन का निष्कासन का ड्रेन थ्योरी बोलते हैं। ड्रेन थ्योरी या धन के निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था, दादा भाई नौरोजी ने। इन्होंने सबसे पहले बताया था कि अंग्रेज है ना भारत का पैसा विदेशों में कैसे ले जा रहे हैं। तो धन का निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था, दादा भाई नौरोजी ने। और ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, दादा भाई नौरोजी को। और बच्चों ये पहले इंसान थे जिन्होंने प्रति व्यक्ति आय निकाली थी, प्रति व्यक्ति आय। ये भी क्वेश्चन आता है बच्चों कि प्रति व्यक्ति आय सबसे पहले किसने निकाली थी, दादा भाई नौरोजी ने कौन सी आय निकाली थी, प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटल इनकम बोला जाता है बच्चों प्रति व्यक्ति आय। प्रति व्यक्ति आय क्या होती है बच्चों, देश में जितनी 1 साल की आय होती है ना उसके बटे देश की जितनी जनसंख्या होती है उससे डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्रति व्यक्ति आय। तो बच्चों सबसे पहले प्रति व्यक्ति आय किसने निकाली थी, दादा भाई नौरोजी ने निकाली थी। आज बच्चों प्रति व्यक्ति आय जो निकालने का काम करती है ना वो कौन सा संगठन करता है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। आज प्रति व्यक्ति आय कौन निकालता है,
CSO बोलते हैं, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन कौन सी आय निकालता है? प्रति व्यक्ति आय निकालता है। लेकिन सबसे पहले प्रति व्यक्ति आय का किसने निकाली थी बच्चों? दादा भाई नौरोजी ने निकाली थी। तो बच्चों ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया भी आ गया, धन का निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया? ये भी आ गया। प्रति व्यक्ति आय सबसे पहले किसने निकाली थी? दादा भाई नौरोजी ने निकाली थी। और बच्चों एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ये पहले भारतीय थे बच्चों जिसको अंग्रेजों ने ना हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले पहले भारतीय थे। हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले पहले भारतीय भी कौन होते थे? दादा भाई नौरोजी। और बच्चों ये वो टाइम था जब अंग्रेज है ना किसी को अपने पास नहीं बैठने देते थे। अंग्रेजी रेस्टोरेंट के बाहर लिखा होता था डॉग्स एंड इंडियन आर नॉट अलाउड। उस टाइम बच्चों अंग्रेजों ने ना अपने बराबर किसको बिठाया था? दादा भाई नौरोजी को बिठाया था। सर जी पंजाबी दे मैसेज भी तुसी पढ़ दे ये चंगी भाषा है यार। अशोक जी थोड़ी मतलब कम आती है पंजाबी, आपसे मैं माफ़ी चाहता हूँ, फिर भी कोशिश करूँगा, ठीक है। हरियाणा से कौन गए थे? राय बहादुर लाला मुरलीधर गए थे। राहुल जी हरियाणा से। सर इस कोर्स हरियाणा इंडिया दोनों सिस्टमेटिक, ठीक है। प्रिया जी पक्का चलेंगे। आज ये इंडिया जीके की क्लास है, ये मैराथन 1.5 घंटे की है। कल से बच्चों एक हरियाणा और एक इंडिया का वो चलता रहेगा, ठीक है। तो आप चिंता मत करना, ठीक है। अब बच्चों इंपॉर्टेंट बात आती है, हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले पहले भारतीय कौन होते थे? दादा भाई नौरोजी होते थे। यहां से बच्चों क्वेश्चन हर हाल में आएगा, ठीक है। तो 4 क्वेश्चन दादा भाई नौरोजी से बनते हैं बच्चों। एक तो दादा भाई नौरोजी ने 1886 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, और एक इन्होंने प्रति व्यक्ति आय निकाली थी, धन के निष्कासन का सिद्धांत दिया था। और दादा भाई नौरोजी किस जाति से बिलोंग करते थे? पारसी जाति से बिलोंग कौन करते थे बच्चों? दादा भाई नौरोजी। इनसे बाहर बच्चों इनसे क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात आती है बच्चों 1887 में ना मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता की थी बदरुद्दीन तैयबजी ने। 1887 में कौन सा अधिवेशन हुआ था बच्चों? मद्रास अधिवेशन। मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी। किसने की थी बच्चों? बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी। और यहां से क्वेश्चन आया है इसलिए करवा रहा हूं बच्चों क्योंकि 1887 का अधिवेशन कहां पर हुआ था? मद्रास में हुआ था। अध्यक्षता किसने की थी बच्चों? बदरुद्दीन तैयबजी ने अध्यक्षता की थी। यहां से क्वेश्चन क्या आता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन होते थे? तो पहले मुस्लिम अध्यक्ष होते थे बच्चों बदरुद्दीन तैयबजी। ये क्वेश्चन आया हुआ है बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन होते थे? बदरुद्दीन तैयबजी। दोबारा बताता हूँ, 1885 में अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। 72 सदस्यों ने हिस्सा लिया था। हरियाणा से राय बहादुर लाला मुरलीधर गए थे। 1886 में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी ने। और 1887 में मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी। पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे पारसी, बिल्कुल ज्योतिरानी जी। अब बच्चों आता है 1888 का इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था, उसकी अध्यक्षता की थी जॉर्ज यूले ने। 1888 का अधिवेशन कहां पर हुआ था बच्चों? ये क्वेश्चन आया था, इलाहाबाद अधिवेशन। 1888 में कौन सा अधिवेशन हुआ था? इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था। और यहां से बच्चों हरियाणा जीके भी क्वेश्चन पूछेगी और नेशनल जीके भी क्वेश्चन पूछती है। 1888 के इलाहाबाद अधिवेशन में ना बच्चों 1888 के इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जॉर्ज यूले ने। और यहां से क्वेश्चन आता है बच्चों, ये पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। ये है पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। जॉर्ज यूले को क्या कहा जाता है? पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी? जॉर्ज यूले ने की थी। किस अधिवेशन में? इलाहाबाद। यहां से बच्चों हरियाणा जी के क्या पूछती है कि इलाहाबाद अधिवेशन में हिसार की तरफ से कौन गए थे? तो इलाहाबाद अधिवेशन में हिसार की तरफ से गए थे बच्चों लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय। तो लाला लाजपत राय कहां से गए थे बच्चों? हिसार से इलाहाबाद अधिवेशन में हिस्सा लेने कौन गए थे? लाला लाजपत राय गए थे। दोबारा बताता हूं, 1885 का अधिवेशन की अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। मुंबई में हुआ था, 72 सदस्यों ने हिस्सा लिया था। 18
86 में जो अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में, उसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी। और 1887 में इसकी अध्यक्षता इंपॉर्टेंट है बच्चों किसने की थी, 1800 मद्रास अधिवेशन की बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी। और 1888 के इलाहाबाद अधिवेशन की किसने की थी, जॉर्ज यूले। और बच्चों यहाँ से क्वेश्चन आता है, ये पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे, ये रट लेना, ये क्या थे, पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। पुष्पा जी सही बोल रहे हो, ठीक है। मनीष जी, विकास खन्ना जी, तो लाला लाजपत राय कहाँ से गए थे इलाहाबाद अधिवेशन में भाग लेने के लिए, लाला लाजपत राय कहाँ से गए थे, हिसार से गए थे। सारे अधिवेशन बच्चों मैं नहीं करवाऊंगा, मैं वो अधिवेशन करवाऊंगा जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, जहां से पूछ लिया जाता है पहली बार वंदे मातरम किस अधिवेशन में गाया गया था। तो 1896 में भी कलकत्ता अधिवेशन होता है बच्चों। 1896 में कौन सा अधिवेशन होता है, कलकत्ता अधिवेशन हुआ था। 1896 में कौन सा अधिवेशन हुआ था बच्चे, कलकत्ता अधिवेशन होता है, कलकत्ता अधिवेशन होता है। और इसकी अध्यक्षता की थी बच्चों, अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, रहीमतुल्ला खान ने की थी। रहीमतुल्ला खान ने किसकी अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, 1896 में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी बच्चों, रहीमतुल्ला खान ने की थी। और पहली बार इसमें क्या गाया गया था बच्चों, राष्ट्रीय गीत गाया गया था। क्या गाया गया था, इस टाइम इसको राष्ट्रीय गीत का तो दर्जा नहीं था, इस टाइम हम कह सकते हैं क्या गाया गया था, वंदे मातरम गाया गया था। हाँ, और इसे राष्ट्रीय गीत का दर्जा भी आ सकता है, कब मिला था, 24 जनवरी 1950 को मिला था। ये क्वेश्चन आ सकता है कि वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत का दर्जा कब दिया गया, 24 जनवरी 1950 को वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत का दर्जा दिया गया। तो ये क्वेश्चन आता है बच्चों, वंदे मातरम कब गाया गया था, वंदे मातरम 1896 में गाया गया था। किस अधिवेशन में गाया गया था, कलकत्ता अधिवेशन। अध्यक्षता किसने की थी, विष्णु नारायण दत्त ने की थी। तो वंदे मातरम ये भी आता है बच्चों, किसने लिखा था वंदे मातरम, बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। बंकिम चंद्र चटर्जी ने क्या लिखा था, वंदे मातरम किसने लिखा था बच्चों, बंकिम चंद्र चटर्जी ने क्या लिखा था, वंदे मातरम। ये भी क्वेश्चन आता है बच्चों, वंदे मातरम किसने लिखा था, बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। और बंकिम चंद्र चटर्जी की पुस्तक पूछे तो कौन सी थी, आनंद मठ थी, आनंद मठ। ये भी क्वेश्चन आता है बच्चों, बंकिम चंद्र चटर्जी की पुस्तक पूछ ली जाती है, कौन सी थी, आनंद मठ थी। और बंकिम चंद्र चटर्जी ने क्या लिखा था बच्चों, राष्ट्रीय गीत जो बाद में बना था 24 जनवरी 1950 यानी वंदे मातरम लिखा था। अब बच्चों बंकिम चंद्र जी, ये वंदे मातरम की एक बार अवधि पूछी गई थी। वंदे मातरम की अवधि होती है 65 सेकंड। कितनी होती है बच्चों, 65 सेकंड होती है। वंदे मातरम की अवधि आई थी बच्चों, आनंद मठ मौनी जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है, बिल्कुल विकास खन्ना जी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है बच्चों, रहीमतुल्ला ने, मौनी जी सही बोल रहे हो, ठीक है। तो ये वंदे मातरम की अवधि कितनी होती है बच्चों, 65 सेकंड। एक बार ना मैंने बच्चों को बताया था वंदे मातरम की अवधि है, पढ़ाया था बच्चों को 65 सेकंड, और एग्जाम में आ गया कि वंदे मातरम की अवधि कितनी है, 65 सेकंड ऑप्शन में नहीं मिला, ऑप्शन में था बच्चों 1 मिनट 5 सेकंड था, 60 सेकंड था, 70 सेकंड था, या इन नन ऑफ दी अबव, नन ऑफ दी अबव। तो बच्चे कराए थे नन ऑफ दी अबव कराए थे, इनमें से कोई नहीं है। और खुश होकर आए, बोला सर, मतलब जब आंसर किया ही ना तो कहा कि सर ये क्वेश्चन हमारा गलत हो गया, आपने तो हमें 65 सेकंड कराया। अब एक सोचने वाली बात है बच्चों, 1 मिनट 5 सेकंड भी कितने होते हैं, 65 सेकंड होते हैं। ये तो कॉमन सी बात है बच्चों, सोच लेना चाहिए। 1 मिनट 5 सेकंड एक ऑप्शन में उठाना है बच्चों, एग्जामिनर यही पूछता है कि वंदे मातरम की अवधि कितनी होती है, 1 मिनट 5 सेकंड होती है। और बच्चों थोड़ा सा जहां हमारी सोच खत्म होती है ना, कई बार HSSC की ना, वहीं से सोच शुरू हो जाती है बच्चों। तो 1 मिनट 5 सेकंड इसको याद रखना। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, रहीमतुल्ला खान ने की थी। जितने भी बच्चों इंपॉर्टेंट है ना, वो सारे के सारे मैं आपको अधिवेशन करवाऊंगा। अब बच्चों हाँ, दोबारा आपको ना कांग्रेस का टॉपिक पढ़ने की ज़रूरत है नहीं पड़ेगी, एक बार आपने कांग्रेस का टॉपिक पढ़ लिया तो बच्चों इंपॉर्टेंट है। इसकी स्थापना आपको कब हुई थी, 28 दिसंबर 1885 को इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। एक बार आया था, कांग्रेस डे कब मनाते हैं, 28 दिसंबर को बनाते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने जो 5 अधिवेशन है वो याद करने। 1885 का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था, मुंबई में हुआ था। अध्यक्षता किसने की थी, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। 1886 का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। अध्यक्षता किसने की थी, दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी।
ठीक है। और 1887 का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? मद्रास में हुआ था। अध्यक्षता किसने की थी? अध्यक्षता की थी ये जो आपके बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी ने की थी, बदरुद्दीन तैयब जी ने की थी। और 1888 का इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था, इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? जॉर्ज यूले ने की थी। और 1896 का कलकत्ता अधिवेशन हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? उसकी अध्यक्षता रहीमतुल्लाह खान ने की थी, रहीमतुल्लाह खान ने की थी। तो बच्चों यहाँ से सारे क्वेश्चन आ चुके हैं। ये तो पहला आता ही आता है, पहले अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र दादा भाई नरोजी से आता है। इन्होंने धन का सिद्धांत, निष्कासन का सिद्धांत दिया था, ग्रांट ओल्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। और इन्होंने सबसे पहले प्रति व्यक्ति आय निकाली थी, हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले पहले भारतीय थे। और यहाँ से आता है पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो पहला मुस्लिम अध्यक्ष था दादा भाई नरोजी, पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। यहाँ से आता है पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूले थे। और बच्चों जिस समय वंदे मातरम गाया गया तो कि कहाँ पर गाया गया था? कलकत्ता अधिवेशन में। तो बच्चों ये सारे के सारे है ना, मैं इंपॉर्टेंट अधिवेशन आपको करवाऊंगा जहाँ से क्वेश्चन आता है, हर हाल में क्वेश्चन बच्चों बनता है, ठीक है। तो इनकी मतलब पुस्तक से लिया गया था बच्चों वंदे मातरम, जो कहते हैं कि आनंद मठ नामक पुस्तक थी ना, उसमें इन्होंने पहली बार क्या लिखा था? वंदे मातरम लिखा था। और आनंद मठ है ना पुस्तक, ये सन्यासी या एक विद्रोह के बारे में भी थोड़ा सा, ये क्रांति के बारे में भी डिस्कशन की थी। किसने? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय इनका पूरा नाम होता था। हम बंकिम चंद्र चटर्जी के नाम से इनको जानते हैं। एग्जामिनर बच्चों क्या पूछेगा? यही पूछेगा कि वंदे मातरम पहली बार कब गाया गया? तो पहली बार 1896 के कलकत्ता अधिवेशन में ही वंदे मातरम बच्चों पहली बार गाया गया था। 1896 के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार क्या गाया गया था? वंदे मातरम गाया गया था। अब बात आती है बच्चों, मेन सारे अधिवेशन बताऊंगा। 1905 का एक अधिवेशन हुआ था बच्चों, बनारस अधिवेशन। कौन सा अधिवेशन हुआ था? बनारस अधिवेशन हुआ था। और बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी बच्चों गोपाल कृष्ण गोखले ने। किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु भी थे गोपाल कृष्ण गोखले। ये भी क्वेश्चन आता है। 1905 का अधिवेशन कहां पर हुआ था? बनारस अधिवेशन हुआ था। अध्यक्षता किसने की थी बच्चों? गोपाल कृष्ण गोखले ने। किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने बनारस अधिवेशन की क्या की थी बच्चों? अध्यक्षता